दोस्तों काफी अमेजिंग वीडियो है, वीडियो को पूरा एंड तक देखना। अब ये तो हम सब जानते हैं कि आइसक्रीम दोस्तों, कोन तो कितने एक ही बार में डेलिकेट टूट होते हैं। गया। बच्चे का वजन उठा पाएंगे, टेंशन मत लेना, नहीं, सारे टेस्ट कोन ही वेस्ट नहीं नहीं होने भाई, वाले, ऐसे इनका हम तो इस्तेमाल नहीं करेंगे। टेस्ट तो होता नीचे है। चार्ट पेपर बिछा के लगा दी है कोन इस प्रकार से 104 कोन गाइस, लगाए 100 हैं। अब आप कोन सबको गाइस इतना कर समझ लिया, में आ 104 गया होगा कोन। कि एक कोन पे बच्चा खड़ा करेंगे तो टूट जाएगा, देखते लेकिन हैं, नंबर ऑफ अरे कोन ज्यादा दोस्तों। होंगे तो जो हमारी फोर्स लगने वाली है वो डिवाइड होगी, देखते प्रेशर क्या डिवाइड होता है होगा। दोस्तों। एरिया के बढ़ने पे प्रेशर हर एक अरे, कोन पे अरे कम हो गाइस। जाएगा और चांसेस है कि ये 25 किलो का मेरा अरे, लड़का शायद कोन 25 पे kg खड़ा हो जाए कुछ उनको नहीं बिना हुआ। तोड़े। दोस्तों देखो कुछ भी नहीं हुआ शुरुआत दोस्तों। में ये काफी डर रहा था, इसको लग रहा था कि कौन इसके पैर में घुस जाएंगे, दोस्तों टूटा नहीं लेकिन दोस्तों, हमें बच्चा साइंस तो पे खड़ा हो पूरा गया यकीन एकदम। था। बहुत मुश्किल दोस्तों से अगर ये बनाया, बंदा खड़ा होगा तो फाइनली टूट हमारा जाएगा एक्सपेरिमेंट 100%। सक्सेसफुल हुआ। दोस्तों, कुछ भी नहीं 104 हुआ, कोन देखो। पे हम लोगों ने एक इंसान का बच्चा खड़ा कर दिया, कोन की नोक को छोड़ के, ओ बाकी कोन भाई पूरे के पूरे साहब। साबुत हैं। एक लाइक